अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे यूट्यूब चैनल को और शिकारी भाइयों को सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। और मैं टूर्नामेंट के बारे में बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा टूर्नामेंट हुआ है और ऐसे ही इंशाल्लाह टूर्नामेंट होते रहेंगे। और अच्छी बात है, देखो सुहेल अब्बासी साहब ने इतना खर्चा किया, सब कुछ किया, इंसानों को खाना शाना भी दिया है और इतना उनको कुछ हासिल वसूल भी नहीं हुआ। जब 2000 रुपये एंट्री है तो उसमें 1000 रुपये तो रावल डैम पे चला गया, तो 1000 रुपये उनके पास बचा, वो तो खाने के भी पैसे पूरे नहीं हुए हैं। ठीक है, अब मोटरसाइकिल भी देखो दिया, क्या इंसान अपनी एक इज़्ज़त वैल्यू बनाता है। ये लाजमी है कि ना दे, इसमें एंट्री कम हो, फिर भी उन्होंने मोटरसाइकिल दिया, ये बड़ी बात है, ये कोई छोटी मामूली बात नहीं है। सुहेल अब्बासी ने बहुत अच्छा काम और बहुत टैग किया, हम शुक्रिया अदा करते हैं और दिल से हम मुबारकबाद देते हैं उनको। और माशाल्लाह सही ज़बरदस्त है। अब मसला ये है, हम चाहते हैं जितने भी शिकारी भाई हैं ना, हम चाहते हैं, जो हम दिल से कहते हैं, जो हमारा ख्वाहिश है दिल की, हम ये चाहते हैं जो यूनियन के सदर होने चाहिए सुहेल अब्बासी साहब को। और माशाल्लाह जो इतना खर्चा कर सकते हैं, तो जितने शिकारी भाई हैं एक यूनियन बने, उसमें सुहेल अब्बासी साहब हमारे सदर हों और अरशद साहब शायद रजा बाजार वाले बन्नी वाले, अरशद उस्ताद मशहूर पीढ़ियाँ वाले, उनको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और लैब करता हूँ उनको भी। और जो जो उस्ताद हैं, जो जो टूर्नामेंट में बुज़ुर्ग आए थे, छोटे बड़े, और जो हमारे उधर टीवी स्टेशन में आए थे, तो उनको भी मैं अस्सलाम वालेकुम करता हूँ और सबको लैब करता हूँ। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।